नअबुदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुब्बे इंसानियत चैनल की प्यारी बेटियों, बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो उन्वान है वो बहुत ख़ास है कि मदद कैसे की जाए। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त आधा पाकिस्तान सैलाब की ज़द में आया हुआ है। घरों के घर तबाह हो गए हैं, ख़ानदानों के ख़ानदान उजड़ गए हैं, मवेशी जानवर घर सब कुछ तबाह हो चुका है, सब बेहाल हो चुके हैं। इस मुश्किल वक्त में हम उनकी मदद किस तरह करें। कसरत से बारिश का होना भी अल्लाह ताला की नाराज़गी का बाइस है। अपने गुनाहों की तौबा करें, तूफ़ानी बारिशों से बचने की दुआ करें कि या अल्लाह इस तूफ़ानी बारिशों से हमारे अहलो आयार को, हमारे ख़ानदानों को, हमारे घर वालों को महफूज फरमा। प्यारी बहनों, भाइयों और बेटों, हमें इन सैलाब ज़दगान लोगों की किस तरह मदद करनी चाहिए। सबसे अहम सवाल ये है, आप किसी तरह भी का भी एक छोटा सा डब्बा ले लें, चाहे वो बोतल ले लें, तो आपको चाहिए कि हर गली मोहल्ले में एक एक घर में जाकर इन बोतलों को तकसीम करें और उन्हें बताएं कि इसमें आप अपने हस्बे तौफीक कि जितना भी सदका खैरात इसमें डाल सकती हैं वो डाल दें, ताकि गरीब लोगों को इस मुश्किल वक्त में मदद की जा सके। उन्हें कुछ हिस्सा तो मिले जिससे वो अपना और अपने बच्चों का पेट पाल सकें, खाने का इंतज़ाम कर सकें। घर के घर, बस्ती की बस्ती, जानवरों के जानवर, इंसानी ज़िंदगियां भी तबाह हो गई। इस सैलाब ने सबको अपनी लपेट में ले लिया। हर कोई दुखी है, गमगीन है, रो रहे हैं हम कि या अल्लाह ये कैसी आफत आ गई हमारे वतन पर। सियासतदानों को अपनी सियासत के बगैर मज़े नहीं आ रहे। इस मुश्किल वक्त में भी उन्हें अपनी कुर्सी की पड़ी है। घबराना नहीं है, मदद करनी है इन सैलाब ज़दगान लोगों की। और हर फर्द की हर गली में, हर मोहल्ले में ड्यूटी लगाओ कि इन बोतलों से, इन डब्बों में भरे जो आमदनी है वो उन मुस्तहिक लोगों तक पहुंच सके। इस मुश्किल वक्त में उन बेबस लोगों को तन्हा न समझें। दुआ की अपील करती हूँ कि हर कोई इंसान खुदा का खौफ खाए और दुआ करे कि अल्लाह ताला इस मुश्किल वक्त से हम सब को निकाल दे, उन बेहाल लोगों के हालात को दुरुस्त कर दे। बेशक अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करने वाला है और बेहतर करेगा। खुदारा सब पे रहम फरमा। खुदाया ये तेरे बंदे तेरे ही बंदे हैं, ए मेरे प्यारे रब, ए हमारे प्यारे रब, हम पाकिस्तानियों के हाल पर रहम फरमा, तमाम उम्मत मुसलमान पर रहम फरमा। बेशक हमारा रब माफ़ करने वाला है। हमारे मुस्लिम ममालिक जहाँ जहाँ सैलाब आया हुआ है वहाँ वहाँ सैलाब की तबाहकारियों से महफूज रख। जानों की हिफाजत फरमा, बच्चों की हिफाजत फरमा, घरों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, बेशक तू हिफाजत करने वाला है, तू रहम करने वाला है। इनके घर उजड़ गए हैं, या अल्लाह इनके लिए कोई बेहतर सबब बना। बेबस लोग हैं, इनकी आँखों से देखो, इनकी आँखों से इनकी बेबसी नज़र आ रही है। या अल्लाह, हर घर अपने घर में बादशाह होता है, हर इंसान अपने घर में बादशाह होता है। तो इन बादशाह लोगों को बेबस होने से बचा। या अल्लाह रहम फरमा, जिनके पास है उन्हें
اتنی توفیق دے کہ وہ اپنے سے کم تر لوگوں کی مدد کر سکے۔ میرا رب رحم کرنے والا ہے، یا اللہ ہم تجھ سے توبہ کرتے ہیں، ہم سے اگر کوئی گناہ ہو گیا تو ہمارا وہ گناہ معاف فرما کے ہمارے وطن پر رحم فرما، ہمارے وطن کے لوگوں پر رحم فرما، اس مشکل وقت میں رحم فرما۔ بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، تو رب العالمین ہے، سننے والا ہے، اس امید پر کہ تو سب کی پکار سنتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ یا اللہ تو عطا کرنے والا ہے، میری دعا قبول فرما، آمین۔